इस बदलते मौसम में जब भी आपको सर्दी खांसी हो तो घर में बनाइए देसी जिंजर बाइट्स बहुत ही आसान तरीके से। अदरक को मिक्सी में डाल के इसका जूस बना ले। कढ़ाई में चढ़ाए हम 100 ग्राम गुड़, उसे अच्छे से पिघला ले और जो अदरक का जूस है वो इसमें ऐड कर दें। पकते टाइम ही काली मिर्च और नमक ऐड कर दें और उसे इस तरीके से टेस्ट करें कटोरी में डाल के। जब ये टॉफी की तरह टूटने लगे तो इसे हम मोल्ड में जमा दें। जिनके पास मोल्ड नहीं है वो कप सील्स की खाली रैपर में भी इसे जमा सकते हैं। ये बाइट्स हाथों में ना चिपके तो इसके लिए मैंने यहाँ पर 1 चम्मच कॉर्नफ्लोर को इसमें डस्ट कर दिया है। तो अब आप ये कफ ड्रॉप मार्केट से नहीं, इसे देसी तरीके से घर में बनाएं और सर्दी खांसी दूर भगाएं।